LG 8.5 kg machine no? 100 यहाँ कुछ करना है इसमें। ये बहुत वेट हो जाता जी, ये बहुत वेट हो जाता है। हाँ जी, कई को बोले तो आपका मशीन 8.5 kg है, तो आप कपड़ा 8 जोड़ा ही डालना रहता। हाँ, क्यों बोले तो अभी मैं देख रहा हूँ कि ये नहीं चलेगा। आप एक कच्चा होने के बाद क्या है बहुत ही हो जाता। अभी क्या है ये 1-2 टाइम का थोड़ा चल रहा है बोले तो आप चलाते ही जाते हैं। इससे क्या होता बोले तो प्रॉब्लम है साउंड इशू। नीचे क्या रहता गियर बॉक्स जाता है, इसका गियर बॉक्स पार्ट रहता। देखिए पानी बस है ना। हाँ जी, ये वेट ज़्यादा है और फिरते जाता है। गियर बॉक्स का है मेन प्रॉब्लम, नहीं बोलते इसको। वेट ज़्यादा है ना, लोड गिर जाता है पल्सर उसके गियर बॉक्स के ऊपर। हाँ हाँ, निकालेंगे, एक सेकेंड अभी निकाल देंगे। हाँ जी, निकाल देते हैं। निकाल दो। नहीं, यही निकालना पड़ता है, बड़ा निकालना पड़ता, क्योंकि लोग जितना वेट गिरता है। इतनी बड़ी मशीन में उतना कम वेट कैसे चलता बोलिए? हाँ जी, वो तो छोटी है ना, बेडशीट बहुत हल्की है वो। ये बेडशीट नहीं है जी, ये नहीं ब्लैंकेट, उसको रहने दो आप। वो जो और एक दानी नाम है वो। मैं यही बोल रहा हूँ जी, यही बोल रहा हूँ मैं, दूसरा ना। ये वेट ज़्यादा है तो इसे छोटा वाला निकाले तो उसका वेट तो बराबर नहीं होता बराबर। ये एक ही बराबर नहीं होता जी। ये कितना वेट लग रहा है देखो, पकड़ के देखो। वो एक ही जगह हम यूज करें, दूसरी वाले निकाल के वो रूम है। ये डाल नहीं सकते जी, इसमें यूज नहीं करना है, ये पूरा डाल दे। तो इसकी आवाज आ रही चोइस नहीं, देखेंगे आप उसका क्या इशू नहीं रहता। ये निकाल के देखेंगे, ऐसा कुछ नहीं प्रॉब्लम। पानी डाल के रख सकते, स्टोर कर सकते, ऐसा कुछ नहीं। ये साउंड है ना नॉर्मल है, ऐसा कुछ नहीं। अभी उसका इसका डिफरेंस आपको पता चल गया है, ब्लैंकेट का उसका कितना फर्क है। नहीं डाल सकते, बहुत वेट हो जाता, उठाने को नहीं आ रहा है वो, उतना वेट हो जाता हो। हाँ जी, हाँ छोटे डाल सकते, बट ये हेवी रहता है।